शामिल करते हैं डीसीओ मंडी बहाउद्दीन की ज़ेर निगरानी रेस्क्यू 112 ने मानसून प्री फ्लड मॉक एक्सरसाइज रसूल बैराज पर की। डीसीओ मंडी बहाउद्दीन ने मीडिया से बातचीत करते हुए एतमाद का इजहार किया है कि किसी भी किस्म की हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए रेस्क्यू 112 के हमरा हम तैयार हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। सरगोदा शाहपुर के इलाके में इश्तिहारी मुल्जमान की फायरिंग से कांस्टेबल आमिर एजाज शहीद और मदर इकबाल जख्मी।